আজ ভারতীয় জনতা পার্টি যুব মোর্চার ডাকে উত্তরকন্যা অভিযান অভিযানে যোগ দিতে উত্তরবঙ্গের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে শিলিগুড়িতে এসে পৌঁছেছেন দিলীপ ঘোষ মুকুল রায় কৈলাস বিজয়বর্গীয় সহ বিজেপির একাধিক শীর্ষ নেতারা একাধিক দাবি নিয়ে উত্তরকন্যা অভিযানের আগে পুলিশি তৎপরতা ছিল চোখে পড়ার মতো বিজেপির অভিযান কর্মসূচিতে যোগ দেওয়ার আগেই পুলিশ তাদের গাড়ি আটকে দেয় পায়ে হেঁটেই কর্মসূচিতে যোগ দিয়েছেন বিজেপির নেতা ও কর্মীরা শহরের জলপাইগুড়ি মোড়ে জনসভার পরেই শুরু হবে অভিযান ভার্চুয়াল মঞ্চ থেকেই বক্তব্য রাখবেন কৈলাস বিজয় এবং মুকুল রায় এক এক हम प्रयास करेंगे पुलिस तो पूरा नाकाबंदी बंद नहीं पूरा शहर को नाकाबंदी कर दिया है लोगों को बाहर से आना जाना बंद कर दिया पेशेंट को भी जाने की अनुमति नहीं है हमारे लोग भी नहीं अगर तोड़ेंगे तो है तो बाधाएं उत्पन्न की जाएगी ना प्रशासन इसलिए हम आए हैं कोई मारपीट करने नहीं आए हैं लेकिन पुलिस जिस प्रकार तैयारी की है सारा फोर्स यहाँ ले आया है लगता है कि ये पाकिस्तान के साथ युद्ध छिड़ गया है लेकिन दिलीप जी आप भी तो पूरी तैयारी के साथ आए हैं कई बड़े चेहरे हैं आज के इस रैली में बात सही है कि प्रदेश की मामला है ये साउथ बंगाल में हमने किया था रवान्व अभियान वहाँ बीस तीस चालीस हजार लोग आए थे पचास हजार होंगे और ये भी यहाँ भी नॉर्थ बंगाल में हमारे जानते हैं आठ में सात एम हम जीते हैं यहाँ के लोग हमारे साथ हैं तो उनकी जो तकलीफें कष्ट तो है उसका उजागर करना हमारा काम है वो हमारा साथ देंगे दिलीप जी ये बताइए कि कोरोना काल में इस तरह की रैली का आयोजन सेफ्टी के साथ खिलवाड़ नहीं है ये तो हम हमारे चीफ मिनिस्टर से ही प्रेरणा हमको मिली है उन्होंने कभी लॉकडाउन नहीं माना उनका पार्टी के लोग बीस बीस हजार लोगों की सभा की हम तो घर में बैठे थे लोगों का सेवा कर रहे थे आम फान का ये सब का लेकिन उन्होंने जब रास्ता में उतर करके ये सब करना शुरू किया तो हमको भी एज ए भी, विपक्ष के नाते हमको भी आंदोलन में उतरना पड़ा